तमाम उम्र ये झूला नहीं उतरता। मेरी माँ बताती है कि बचपन में मुझे सूखे की बीमारी थी। माँ को ये बताने की ज़रूरत क्या है, मुझे तो मालूम ही है कि मुझे कुछ न कुछ बीमारी ज़रूर है, क्योंकि आज तक मैं बीमार सा ही हूँ। दरअसल मेरा जिस्म बीमारी से रिश्तेदारी निभाने में हमेशा पेश पेश रहा है। शायद इसी सूखे का असर है कि आज तक मेरी ज़िंदगी का हर कुआं खुश्क है। आरज़ू का, दोस्ती का, मोहब्बत का, वफादारी का हर कुआं। माँ कहती है बचपन में मुझे हंसी बहुत आती थी। हंसता तो मैं आज भी हूँ, लेकिन सिर्फ अपनी बेबसी पर, अपनी नाकामी पर, अपनी मजबूरियों पर और अपनी तन्हाई पर। लेकिन शायद ये हंसी नहीं है, मेरे आंसुओं की बिगड़ी हुई तस्वीर है, मेरे एहसास की भटकती हुई आत्मा है। मेरी हंसी इंशा की खोखली हंसी, मीर की खामोश उदासी और गालिब की ज़िद्दी फक्कड़पन से बहुत मिलती जुलती है। मेरी हंसी तो मेरे गमों का लिबास है, लेकिन ज़माना इतना कहाँ गम सनाश है। पैबंद की तरह चमकती हुई रोशनी, रोशनी में नज़र आते बुझे बुझे चेहरे, चेहरों पर लिखी दास्तानें, दास्तानों में छुपा हुआ माजी, माजी में छुपा हुआ मेरा बचपन, जुगनुओं को चुनता हुआ बचपन, तितलियों को पकड़ता हुआ बचपन, पेड़ की शाखों से झूलता हुआ बचपन, खिलौनों की दुकानों को तकता हुआ बचपन, बाप की गोद में हंसता हुआ बचपन, माँ की आगोश में मुस्कुराता हुआ बचपन, मस्जिदों में नमाजें पढ़ता हुआ बचपन, मदरसों में सिपारे रटता हुआ बचपन, झील में तैरता हुआ बचपन, धूल मिट्टी से संवरता हुआ बचपन, नन्हे नन्हे हाथों से दुआएं मांगता हुआ बचपन, गुलेल से निशाने लगाता हुआ बचपन, पतंग की डोर में उलझा हुआ बचपन, नींद में चौंकता हुआ बचपन। खुदा जाने किन भूल भुलैया में खोकर रह गया। कौन संग दिल इन सुनहरे दिनों को मुझसे छीन कर ले गया। नदी के किनारे बालू से घरौंदे बनाने के दिन कहाँ खो गए। रेत भी मौजूद है, नदी भी नागिनों की तरह बल खाकर गुजरती है, लेकिन मेरे ये हाथ जो महल तामीर कर सकते थे, अब घरौंदे क्यों नहीं बना पाते। क्या पराठे रोटियों की लज्जत छीन लेते हैं। क्या पस्ती को बुलंदी अपने पास नहीं बैठने देती। क्या अमीरी गरीबी का जायका नहीं पहचानती। क्या जवानी बचपन को कत्ल कर देती है। मई और जून की तेज धूप में माँ चीखती रहती थी और बचपन पेड़ की शाखों पर झूला करता था। क्या धूप चांदनी से ज्यादा हसीन होती है। माचिस की खाली डिब्बियों से बनी हुई रेलगाड़ी की पटरियां चुराकर कौन ले गया। काश कोई मुझसे कारों का ये काफिला ले ले और इसके बदले में मेरी वही छुक छुक करती हुई रेलगाड़ियां मुझे दे दे, क्योंकि लोहे और स्टील से बनी हुई गाड़ियां वहां नहीं रुकती जहां भोली भाली ख्वाहिशें मुसाफिरों की तरह इंतजार करती हैं, जहां मासूम तमन्नाएं नन्हे नन्हे होठों से बजने वाली सीटियों पर कान लगाए रहती। कोई मुझसे मेरे घर के सामने वाला कुआं वापस लाके दे दे, जो मेरी माँ की तरह खामोश और पाक रहता था। मेरी मौसी जब मुझे अपने गांव लेकर चली जाती तो मेरी माँ खौफजदा हो जाती थी, क्योंकि मैं सोते में चलने का आदी था। माँ डरती थी कि मैं कहीं आंगन के कुएं में न गिर पड़ूं। माँ रात भर रो रो कर कुएं के पानी से कहती कि ऐ पानी, मेरे बेटे को डूबने मत देना। माँ समझती थी कि शायद पानी से पानी का रिश्ता होता है। मेरे घर का कुआं बहुत हसास था। माँ जितनी देर कुएं से बातें करती थी, कुआं अपने उबलते हुए पानी को पुरसुकून रहने का हुक्म देता था। शायद वो मेरी माँ की भोली भाली ख्वाहिशों की आहट को एहतराम से सुनना चाहता था। पता नहीं ये पाकीज़गी और खामोशी माँ ने कुएं से सीखी या कुएं ने माँ से। गर्मियों की धूप में जब टूटे हुए एक छप्पर के नीचे माँ
लू और धूप से टाट के पर्दों के जरिए मुझे बचाने की कोशिश करती तो मुझे अपने आंगन में दाना चुगते हुए चूजे बहुत अच्छे लगते, जिन्हें उनकी माँ हर खतरे से बचाने के लिए अपने नाजुक परों में छुपा लेती थी। माँ की मोहब्बत के आंचल ने मुझे तो हमेशा महफूज रखा, लेकिन गरीबी के तेज झक्कड़ों ने माँ के खूबसूरत चेहरे को झुलसा झुलसा कर सांवला कर दिया। घर के कच्चे आंगन से उड़ने वाली परेशानी की धूल ने मेरी माँ का रंग मटमैला कर दिया। दादी भी मुझे बहुत चाहती थी, वह हर वक्त मुझे ही तका करती थी। शायद वो मेरे भोले भाले चेहरे में अपने उस बेटे को तलाश करती थी जो ट्रक ड्राइवर की सीट पर बैठा हुआ शेर शाह सूरी के बनाए हुए रास्तों पर हमेशा घर में सफर रहता है। शेर शाह की बनाई हुई वह तारीख सड़क गुनाहगार दिलों की तरह रह रहकर ट्रक और कारों की हेडलाइटों से यूं चमकने लगती जैसे इस बेईमान जमाने में कहीं कहीं ईमानदारी की किरण दिखाई पड़ जाती है। वह तवील सड़क जिसके सीने पर रोजाना हजारों गाड़ियां गुजरती रहती हैं, लेकिन ये बेजान सड़क बिहार के किसी हरिजन कबीले की तरह दुखों का बोझ उठाए चुपचाप मुस्कुराती रहती है। न जाने कितने ही ड्राइवर अपने फूल से बच्चों का मुस्तकबिल संवारने के लिए त्योहारों को भुलाते हुए, मौसमों की परवाह ना करते हुए, जिंदगी को दांव पर लगाते हुए इस पुरानी सड़क से गुजरते रहते हैं। थकी थकी और पुरस्रार सी ये सड़क आए दिन इंसानों का खून पीकर अपनी प्यास बुझाती रहती है। सुर्ख इंसानी खून जो तारकोल की काली सड़क पर जरा सी देर में खुश होकर स्याह हो जाता है। खून के इस धब्बे को जरा सी देर में वहां से गुजरने वाली गाड़ियों के नर्म और काले टायर चट कर जाते हैं। वह धब्बे जिनमें किसी सुहाग की सुर्खी, किसी माँ का इंतजार और किसी बहन के मैले दुपट्टे के आंसू शामिल होते हैं। खबर नहीं मुझे ये जिंदगी कहाँ ले जाए, खबर नहीं मुझे ये जिंदगी कहाँ ले जाए, कहीं ठहर के मेरा इंतजार मत करना। एक सियासी लकीर ने सब कुछ तकसीम कर दिया, मुल्क को, कौम को, रिश्तों को, मुहाफिजों को, मुजरिमों को, नदियों तालाबों को। एक घोंसले के कई हिस्से हो गए, एक घर के कई टुकड़े हो गए। कस्टूडियन की चक्की में अजदाद की इमारतें पिस गईं, खानदानों की मुट्ठियों में जमींदारी की बालू सड़क गई, जागीरदारी के चेहरे से वकार और एतमाद का रंग रोगन उड़ गया, खानदानी जेवरात साहूकारों की तिजोरियों में कैद हो गए। पाकिस्तान बन गया, पाकिस्तान बन गया। अल्लामा इकबाल की पेशन गोई, जिना का ख्वाब ताबीर की जुस्तजू में भटकता हुआ पंजाब के उस पार पहुंच गया। रफ्ता रफ्ता हर घर में पाकिस्तान तामीर होने लगा। मेरे सभी रिश्तेदार अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए पाकिस्तान रवाना हो गए। पंजाब में जो हर ज़माने में जुदाई की कहानी में एक नया रोल अदा करता है, मेरे घर के मर्दों और सफ़ेद काले बुर्कों में सहमी सिमटी हुई औरतों को लेकर उस मुहाजिर खाने की तरफ रवाना हो गया जिसे आज लोग पाकिस्तान कहते हैं। मैं चुपचाप अपनी दादी से चिमटा रहा। मेरे चाचा ने दादी से पाकिस्तान चलने को कहा और वह भी मुहाजिरीन के खेमे की तरफ जाने को तैयार हो गई। मैं दरवाजे की चौखट पर बैठा हुआ यह सोचता ही रह गया कि मेरी दादी मुझे छोड़कर नहीं जाएंगी, और शायद पहली बार यह मुहावरा गलत हुआ कि अस्ल से ज़्यादा सूद प्यारा होता है। रेलगाड़ी के कोयले वाले इंजन से निकलते हुए धुएं ने मेरे वालिद की भीगी हुई आंखों को मैला कर दिया। अब वह इस मुल्क में अकेले रह गए थे, बिल्कुल उस परिंदे की तरह जिसके सब साथी जाल में फंस गए हों। फिर जैसे ही रेलगाड़ी की सीटी ने सिसकियां ली, कारवां अपनी अनजानी सी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। प्लेटफॉर्म के किनारे खड़े हुए मेरे वालिद लड़खड़ाए। मैंने लपक कर सहारा देना चाहा। उन्होंने अपना जिस्म मेरे हवाले कर दिया और उसी दिन मैं जवान हो गया। ज़रूरत की रेलगाड़ी में बैठाकर मेरा बचपन जवानी के शहर आ गया। कोयले से दीवारों पर नाम लिखने का मौसम चला गया। तख्ती पर
खरिया मिट्टी से सबक लिखने के दिन चले गए। रोटी की डलियों के सहारे चिड़िया पकड़ने का खेल खत्म हो गया। अब माँ सर में सफ़ेद बाल नहीं, काले बाल ढूंढती। यह तलाश व जुस्तजू का तवील सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होगा। कभी कोख औलाद को तलाशती है तो कभी औलाद माँ की मुक़द्दस आगोश को। मेरा बचपन था, मेरा घर था, खिलौने थे मेरे। मेरा बचपन था, मेरा घर था, खिलौने थे मेरे। सर पे माँ बाप का साया भी गज़ल के जैसा था।